हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक अनदर वीडियो। दिस इज अनवर शेख एंड यू आर वाचिंग कंपनी सर्विस अनवर यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बताएंगे जो स्टार्टिंग प्रॉब्लम का जो ये स्टार्टिंग प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये स्टार्ट हो रहा है गाड़ी, तो इसमें जो लंबा क्रैंकिंग लेके गाड़ी स्टार्ट हो रहा है। मतलब ये 3-4 सेकंड क्रैंकिंग करते ही तो गाड़ी तो स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन ये गाड़ी में जो प्रॉब्लम हो रहा है, तो इसमें लंबा क्रैंकिंग लगभग 10-15 सेकंड 20 सेकंड ऐसा लग जाता है। क्रैंकिंग करते करते गाड़ी स्टार्ट हो रहा है। तो फ्रेंड्स, ये हम देखेंगे इसका प्रॉब्लम क्या क्या हो सकता है। आपको शायद पता भी होगा, फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ। जो इसमें ये डीजल लाइन में एयर लगेगा, चाहे जो इसका जो वाटर सेपरेटर कभी कभी जो पानी जम जाता है या वाटर सेपरेटर खराब हो जाता है, तब ये लंबा क्रैंकिंग लेके गाड़ी स्टार्ट होता है। ये एक बात। और इसके बाद होता है जो इंजन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर है। इंजन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर में कहीं गड़बड़ी होगा तो चाहे वायरिंग में डिस्टर्ब होगा, तब ये गाड़ी लंबा क्रैंकिंग लेके गाड़ी स्टार्ट होता है। और एक है जो इंजन कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर। जो इंजन कैमशाफ्ट पोजीशन का भी सेंसर का भी जो वायरिंग कहीं छेड़ा वेड़ा होगा या और कुछ जो इसका जो टाइमिंग का जो पोजीशन थोड़ा एयर कैमशाफ्ट पोजीशन का एयर गैप जो बढ़ जाएगा, तब भी ऐसा होता है भाई। तो ये हार्ड स्टार्टिंग प्रॉब्लम के अंदर पड़ता है। तो इसमें जो लंबा क्रैंकिंग करके स्टार्ट हो रहा है इस गाड़ी में, तो हमें देखेंगे इसका जो क्या का फॉल्ट कोड आया है, लैपटॉप लगा के देख लेंगे और एक के बाद एक सॉल्व करेंगे भाई। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे और स्किप करके ना देखें फ्रेंड्स। ओके, तो वीडियो को एक जरूर लाइक करना फ्रेंड्स। सो देखते हैं, सीखते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हो जो कोड एक्टिव है 4948। जो यहाँ पर आप देख सकते हो 4532 4532 बार काउंट हुआ है। ये परफॉर्मेंस बाय सिलेक्शन स्विच का। और उसके बाद 7071 जो है नॉक सेंसर का कोड है। और उसके बाद 778 जो कोड है आप देख सकते हो इंजन कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का। तो फ्रेंड्स, इसी के कारण गाड़ी में जो दिक्कत आ रहा है, जो लंबा क्रैंकिंग लेके स्टार्ट हो रहा है। तो फ्रेंड्स, हम इसका जो कारण क्या क्या हो सकता है, यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो सॉफ्ट टॉक में दिया रखा है। जो इसमें इंजन कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर खराब हो सकता है, चाहे इसका वायरिंग में डिस्टर्ब हो सकता है, चाहे इसका जो कैम का जो पोजीशन एयर गैप जो है कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का, ये ज़्यादा होने के कारण भी हो सकता है। कहीं मिस जो एडजस्टमेंट भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, हम इसको अच्छे से देख लेंगे जो क्या क्या प्रॉब्लम है एक के बाद एक। तो फ्रेंड्स, इसका पहले वायरिंग डायग्राम आप देख लो भाई। जो इसमें दे रखा है इंजन कैमशाफ्ट पोजीशन और सेंसर और इंजन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर जो है, दोनों सेंसर का वायरिंग डायग्राम दे रखा है। इसका जो ECM का पिन नंबर आप देख सकते हो, तो यहाँ पर नोट कर लो। तो ये पिन नंबर। तो फ्रेंड्स, इसमें जो पहले इंजन कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का जैसा 5 वोल्ट सप्लाई रहता है और एक ग्राउंड रहता है और एक सिग्नल रहता है। तो फ्रेंड्स, इसमें 5 वोल्ट सप्लाई जो रेड कलर का वायर होता है उसमें 5 वोल्ट सप्लाई रहता है। ओके, तो फ्रेंड्स, हम इसको पहले नॉर्मली चेक किया जो इसमें जो इसका जो वायरिंग चेक करने। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हो इसका कपलर में हाथ देते ही इसका जो कपलर खोल गया। तो फ्रेंड्स, इसमें खोलने के कारण इसका टाइट नहीं हुआ था। तो फ्रेंड्स, ये लगभग 15-20 दिन पहले इसका इंजन बनाया हुआ था। तो फ्रेंड्स, इस ड्राइवर ने बोला जो 15-20 दिन पहले इसका इंजन का काम करवाया था। तो फ्रेंड्स, इसका हमें पहले इंजन कैमशाफ्ट पोजीशन सेंसर का जो रेड कलर का वायर था उसमें 5 वोल्ट सप्लाई आना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बराबर 5 वोल्ट सप्लाई आ रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो प्रॉब्लम है, इसका कपलर लूज था, जो लगाया था उसको अच्छे से नहीं लगाया था। तो हम इसको अच्छे से लगाने के बाद देख लेंगे फिर से ये कोड आ रहा है या नहीं। तो फ्रेंड्स, हम इसको अभी देख सकते हो ये 778 कोड अभी भी एक्टिव में है। तो पहले हम इसको क्लियर कर लेते हैं। क्लियर करने के बाद स्टार्ट करके देखते हैं। तो स्टार्ट करने के बाद फिर से आता है तो और कुछ भी देखना पड़ेगा भाई। ओके, तो फ्रेंड्स, ये जो हम फॉल्ट कोड क्लियर कर लिया। क्लियर करने के बाद जो अब गाड़ी को स्टार्ट करके देख लेंगे 2-3-4 बार जितना बार मन चाहे। तो फ्रेंड्स, हम ये आप देख सकते हो फॉल्ट कोड क्लियर करने के बाद ये सिर्फ 7071 जो कोड है ये नॉक सेंसर का कोड बचा है। और गाड़ी को हम 3-4 बार स्टार्ट किए। स्टार्ट करने के बाद रेस किए। रेस करने के बाद भी ये फिर से देख सकते हो हमें
जो फॉल कोड को रिफ्रेश किया, रिफ्रेश करने के बाद आप देख सकते हो सिर्फ 7771 कोड ही आ रहा है और जो 778 कोड वो नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये जो था, जो इसमें सिर्फ ये कपलर खोलने के वजह से आया था। और कभी कभी ऐसा होता है जो इसमें जो क्रैंक का जो मिस एडजस्टमेंट जो है वो भी कहीं लूज हो गया, तो ऐसा भी हो सकता है, तो ये होता है, तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो आप इसके बाद आप देख सकते हो जिसमें जो फॉल कोड था 4948, उसको हमने जो इधर एडजस्टेबल फ्यूल इकोनॉमी को डिसेबल किया, करने के बाद वो चला गया। तो इसमें अब ये 2771 जो फॉल कोड है, 2771 फॉल कोड के ऊपर काम करना पड़ेगा। तो आपको शायद पता ही होगा। तो इसमें क्या क्या होता है, तो इसमें जो कैन नॉक सेंसर का वायर जो रहता है, इसमें एक नॉक सेंसर फ्यूज होके जाता है, नॉक सेंसर में फ्यूज बॉक्स में आपको देखने मिलेगा। तो हम इसको फ्यूज को चेक किया तो फ्यूज तो सही है भाई। तो उसके बाद हमें इसका जो सेंसर का जो कपलर है, सेंसर का कपलर को खोल के हम चेक किया, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो 24 वोल्ट आना चाहिए, तो इसमें 25 वोल्ट आ रहा है, तो दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप कैन हाई एंड कैन लो में आप देख सकते हो, कैन हाई लो में 0 वोल्ट बता रहा है, तो कैन हाई में भी कैन लो में भी। तो फ्रेंड्स इसमें कैन लाइन में डिस्टर्ब है, तो हम इसको देख लेंगे पहले, जो इसका इंटरमीडिएट जो चर्चिस का जो कपलर है, उसके बाद ECM के पास जो कैन लाइन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ECM के पास कैन जो है, यहाँ पर आप देख सकते हो खुला हुआ है। तो फ्रेंड्स जो इंजन फिट किया था उसके इतना ध्यान नहीं दिया था, जो ऐसे ही तो गाड़ी तो स्टार्ट हो गया, छोड़ दिया। तो ये आप देख सकते हो इसका जो कपलर खुला हुआ है, और नीचे तरफ हम इसको ढूंढ लेते हैं, नीचे तरफ है। तो इधर आप देख सकते हो ये जो कपलर है, कपलर इधर नीचे है। तो इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे, वॉश करने के बाद लगाएंगे। लगाने के बाद हम जो नॉक सेंसर के पास जो कैन हाई एंड कैन लो है, उसमें भी वोल्टेज चेक कर लेंगे। ओके, तो ये यहाँ से जो नॉक सेंसर का जो कैन हाई लो में जो 3 वोल्ट 2 वोल्ट, कैन हाई में 3 वोल्ट जो येलो कलर का वायर रहता है, और जो ग्रीन कलर का वायर रहता है वो कैन लो, उसमें 2 वोल्ट रहता है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। ओके, तो इसमें हम अच्छे से लगा लेंगे कपलर को। कपलर को लगाने के बाद हम चेक कर लेंगे। उसके बाद ये नॉक सेंसर का जो फॉल कोड इनएक्टिव होता है या नहीं, हम देख लेंगे। ओके, तो अच्छे से इसको टाइट कर लेना है भाई। कभी कभी ऐसा प्रॉब्लम होता है जो इसमें इसका जो कपलर है, कपलर में भी डिस्टर्ब होता है भाई। तो इसमें आप देख सकते हो कैन लो में चेक किया तो 2 वोल्ट मिला था, और इसमें जो कैन हाई में ये 3 वोल्ट मिल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जो सप्लाई है बराबर मिल रहा है, और इसमें आप देख सकते हो 7771 इनएक्टिव हो गया। तो फ्रेंड्स इस फॉल कोड को हम क्लियर कर लेते हैं, क्लियर कर रीसेट वॉल फॉल्ट, तो आपको पता ही होगा। तो ये था भाई जो नॉक सेंसर का था। उसके बाद जो लंबा क्रैंकिंग लेके स्टार्ट हो रहा था, ये 778 कोड आ रहा था। तो फ्रेंड्स इस जो 689 जो कोड आएगा, इंजन क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर का जो वायरिंग में डिस्टर्ब रहेगा, फिर भी ये लंबा क्रैंकिंग लेके स्टार्ट होता है गाड़ी। तो फ्रेंड्स ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो फॉल कोड है, फॉल कोड वॉल क्लियर हो गया। मैं फॉल कोड डिटेक्टिव इमेज, और हम गाड़ी को स्टार्ट करके रिव्यू देख लेते हैं जो कोई फॉल कोड आ रहा है या नहीं। फ्रेंड्स ये अभी तक कोई फॉल कोड नहीं आ रहा है। तो ये गाड़ी विंडो से उसका जो प्योर पिकअप का दिक्कत था, वो तो प्योर पिकअप भी हट गया। तो फ्रेंड्स इसको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर देना, और अच्छा लगे तो इसको लाइक करना है, और चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि